दोस्तों आपने भी इस पक्षी को कभी पेड़ पर इस प्रकार चोंच मारते देखा होगा। और मैं आपको बता दूं ये दुनिया का एकमात्र ऐसा पक्षी है जो पेड़ों पर इतनी जोर से मारता है जैसे कि कोई मशीन गन चलती है। दरअसल इसका नाम है ब्लैक वुड पीकर। इस पक्षी की चोंच और गर्दन इतनी मजबूत है कि ये पक्षी मजबूत से मजबूत पेड़ पर भी छेद करके अपना घर बना देगा। अभी ये पक्षी 1 मिनट के अंदर अपनी चोंच को 100 से 120 बार पेड़ों पर मारता है, फिर भी इसकी चोंच और गर्दन पर बिल्कुल असर नहीं होता क्योंकि उसकी चोंच स्प्रिंग और ड्रिल मशीन की तरह काम करती है। और ये पेड़ों पर इतनी जोर से मारता है कि इसकी गर्दन और चोंच पर 1200 G का फोर्स पड़ता है, जो हम इंसानों को शायद प्लग झपकते ही मार देगा। लेकिन शॉकिंग बात तो ये है कि जब कारों का क्रैश टेस्ट किया जाता है उसमें भी सिर्फ 30 से 100 G का ही फोर्स पड़ता है। अब आप खुद इमेजिन करके देखो कि इस पक्षी की चोंच और गर्दन में कितनी पावर होगी। और अब वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना।